अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, सोराबगढ़ मंडी में ब्लॉक नंबर 7 में मैं मौजूद हूँ और ये न्याजी मस्जिद वाला ब्लॉक भी आप कह लें। तो ये एक जानवर आप लोगों को दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह हर कैटेगरी का है, भारी से भारी बछड़ी भी यहाँ पे मौजूद है। रेट्स वगैरह के हवाले से आप जो है ना उनसे कांटेक्ट करके भी मालूम कर सकते हैं। मैं सिर्फ जानवर दिखा रहा हूँ, तमाम जानवरों को दिखा देता हूँ सरसरी सा। आप लोग जो है वो रब्ता कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। रेंज मैं आपको बता दूंगा। असल में हमारे पास सबसे ज़्यादा से ज़्यादा और सबसे कम कौन से वाले माल हैं? मैं कह रहा हूँ कम से कम वाले तो 1.5 मुझे पता है। ज़्यादा से ज़्यादा कितने वाला माल है अपने पास? 5 लाख तक, 6 लाख तक भी वाला भी है। सही सही। चलिए जी, स्पेसिफिक आप किसी भी जानवर का अगर लेना हो तो आप वो कांटेक्ट करके मैं मसूद का कांटेक्ट दे रहा हूँ, वो आप उससे रब्ता कर सकते हैं। अभी सारे आराम कर रहे हैं, मैं नहीं चाह रहा इनको डिस्टर्ब करना। बाकी पार्टे भी मौजूद हैं, ये देख सकते हैं। अच्छा, कम से कम वाली कैटेगरी भी दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं, ये घेनी की भी खड़ी है और माशाल्लाह कलर में अच्छी है माशाल्लाह से। तो ये 7 नंबर ब्लॉक में मौजूद हैं। ये सब रंग में सारे जो है ना माशाल्लाह अच्छी रंगत में है, कलर वाले माल है। ये देख सकते हैं भाई। तो लो रेंज लाख, 1.25 लाख, 1.5 लाख वाले जानवर भी मौजूद हैं। आप लोग जो है वो आके विज़िट भी कर सकते हैं, उनसे कांटेक्ट करके। ये देख सकते हैं। अभी और मैं आप लोगों को जो है वो बड़े जानवर भी दिखा देता हूँ। बछड़ियाँ, बछड़े हर तरीके का मौजूद है। अबलग, लाल अबलग में ज़्यादातर जानवर है। मैंने एक बात नोट की है इनके पास। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ा बेहतरीन चेहरा माशाल्लाह। ये भी अपने, ये पार्टे भी अपने हैं भाई। पार्टे बड़े यूनिक हैं भाई सारे ही। गुलाबी गुलाबी, क्या बात है, गुलाबी पार्टे। बाकी ये हैवी बछड़ी है माशाल्लाह। खड़ा करके दिखा देता हूँ, अंदाज़ा हो जाएगा आप लोगों को। ठीक है जी, माशाल्लाह ये बछड़ियाँ अच्छी हैं। तो सीना ही माशाल्लाह बहुत प्यारा है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। चले जी, बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम।